ये अभी मतलब धूप हल्का छिप चुकी है बादलों के पीछे। अभी तक तो धूप लग रखी थी, लेकिन अभी लगभग हल्के बादल आ चुके हैं, बारिश का माहौल बनने वाला है। और ये अभी चारों ओर हरियाली ही हरियाली दिख रही है, मस्त वाला नज़ारा। ठंडी हवा चल रही है, एकदम बढ़िया। और ये हमारा टैक्सी स्टैंड है जो कुछ इस प्रकार से दिखाई देता है। ये गांव दिख रहा है ऊपर।